Hello students, welcome to our YouTube channel Alisha Maths Classes. So today I am taking the topic of class 9th, chapter number 2, polynomials. Actually many students are having doubt in this chapter and they are not able to solve the competitive level questions based on this chapter. This chapter ke jo hot question hote hain and the questions which are of the higher level. So students are mainly having the phobia related to the chapter. So today I will try to solve out your problems by taking some questions of higher order thinking skill, that is Hodge's question. So let us see question number one. This is, if square root of m plus square root of n minus square root of p is equal to 0, then find the value of m plus n minus p whole square. So we have given this value, this is in the form of square root. Yahan pe jo ye hume equation de rakhi hai, that is in the form of square root and just कॉन्सेंट्रेट हेयर द वैल्यू इज नॉट गिवन इन द स्क्वायर रूट. सो हमारा मेन पर्पज जो है दैट इज टू रिमूव द स्क्वायर रूट. सो जस्ट सी हेयर, यहाँ पे स्क्वायर रूट एम प्लस स्क्वायर रूट एम माइनस स्क्वायर रूट पी इज इक्वल टू जीरो है. सो वी कैन डू लाइक दैट, वी कैन शिफ्ट दिस स्क्वायर रूट ऑफ माइनस पी ऑन दी राइट हैंड साइड. इसको हमने स्क्वायर रूट को राइट हैंड साइड पे सॉल्व एक ट्रांसफर कर दिया. सो द नेगेटिव साइन विल बिकम पॉजिटिव, क्योंकि जब भी हम इधर या उधर राइट हैंड साइड या लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट करते हैं देन द साइन गेट रिवर्स इन केस ऑफ मैथमेटिक्स. नेगेटिव विल बिकम पॉजिटिव एंड पॉजिटिव विल बिकम नेगेटिव. नाउ टू रिमूव स्क्वायर रूट, ये जो हमारी स्क्वायर रूट है यहाँ पे नहीं है, इसको रिमूव करने के लिए व्हाट वी विल डू, वी विल डू स्क्वायरिंग बोथ साइड. व्हाट वी विल डू, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स. सो स्क्वायर रूट ऑफ एम प्लस स्क्वायर रूट ऑफ एन होल स्क्वायर इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ पी होल स्क्वायर. नाउ जस्ट सी दिस लेफ्ट हैंड साइड, दिस इज ऑफ द फॉर्म ऑफ ए प्लस बी होल स्क्वायर. What is the formula of a plus b whole square? You have done in 8th class. This is equal to a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2ab. This is equal to a square plus b square plus 2ab. Using this formula, what I will get? Root m whole square, because the here a is square root m and b is square root m. Plus 2ab means 2 into a is root m, b is root n. And when we will square the square root p, the square root will be cancelled by square. ये जो square root है ये square से क्या हो जाएगी, cancel हो जाएगी. So what do we get? P. Now next step, same square root will be cancelled by square. तो यहाँ पर क्या आने वाला है, m. Square root cancel square से n. प्लस टू स्क्वायर रूट एम इंटू स्क्वायर रूट एन, इट इज़ गोइंग टू बी स्क्वायर रूट एम एन इज इक्वल टू पी. तो कुछ इस टाइप का आ गया. इफ वी विल सी अवर क्वेश्चन देन इट इज़ गिवन एम प्लस एन माइनस पी. सो हम इसी को इसी फॉर्म में मॉडिफाई करेंगे. वी कैन सी हियर दैट वी कैन ट्रांसफर दिस पी on the left hand side as p is having positive sign. यहाँ पर कोई भी sign नहीं तो we will consider it as positive. So जब हम इसको left hand side पर transfer करेंगे so it will become negative and this is in positive, so we will transfer it in the right hand side and it will become negative. ये negative sign में change हो जाएगा. अभी आपको साफ साफ दिख रहा है what the next step you have to do. You have to do squaring both side, क्योंकि इसके ऊपर हमें पावर टू चाहिए. सो स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे एंड वी विल गेट आर आंसर. सो एम प्लस एन माइनस पी होल स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस टू स्क्वायर रूट ऑफ एम एन होल स्क्वायर. नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ माइनस टू, इट इज इक्वल टू फोर एंड कंप्लीट स्क्वायर रूट विल बी कैंसल्ड बाय स्क्वायर. ये स्क्वायर रूट कैंसल हो जाएगा एंड व्हाट डू वी गेट, एम एन. सो दिस इज आवर. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर टू. If A, B, C are all non-zero, A, B और C कैसे numbers है, these are all non-zero, zero के equal नहीं है and A plus B plus C is equal to zero, but इन तीनों numbers का sum किसके equal है, zero के, the sum of these three numbers is equal to zero, prove that A square upon BC plus B square upon CA plus C square upon AB is equal to 3. इस कंडीशंस के अंदर आपको ये प्रूव करना है दैट द वैल्यू ऑफ दिस लेफ्ट हैंड साइड विल बी इक्वल टू 3. सो लेट अस सी हाउ टू सॉल्व दिस.
So taking the left hand side, now just see here what I am doing. Here I am not having A, here I am not having B, and here I am not having C in the denominator. Just see, इस फर्स्ट टर्म में अगर नीचे ए आ जाए और अगर इस सेकंड टर्म में नीचे बी आ जाए और इस टर्म में सी आ जाए तो व्हाट इज़ द मतलब बेनिफिट ऑफ गेटिंग दैट द टर्म इन द डिनोमिनेटर विल बी सेम. सब में ए बी सी बन जाएगा और हमें यही तो चाहिए. वी हैव टू मेक द डिनोमिनेटर सेम. सो फॉर दैट व्हाट आई एम डूइंग, I am multiplying the numerator and denominator by a in the first term, multiplying the numerator and denominator by b in the second term, multiplying the numerator and denominator by c in the third term. कोई डिफरेंस नहीं होगा. यू कैन कैंसल ए बाय ए, अगेन यू विल गेट ए स्क्वायर अपॉन बी सी. यू कैन कैंसल बी बाय बी, अगेन यू विल गेट बी स्क्वायर अपॉन सी ए. And you can cancel C by C, again you will get C square upon AB. तो कोई डिफरेंस नहीं आने वाला, hardly matters. But to make our question simplified form, we are doing this. So A into A square will become A cube upon ABC plus B cube upon ABC plus C cube upon ABC. Now you can clearly see that the denominator in each term has become same. Sabka same aa gaya. So we can take LCM. A cube plus B cube plus C cube. Now in this chapter you have done the identity. Aapne ek identity padhi hai. If A plus B plus C is equal to 0, क्योंकि इस क्वेश्चन में आपको गिवन है A plus B plus C is equal to 0 के इक्वल है, यू हैव दी आइडेंटिटी. देन A क्यूब प्लस B क्यूब प्लस C क्यूब माइनस 3ABC किसके इक्वल हो जाता है? 0. यू हैव डन दिस आइडेंटिटी इन दिस चैप्टर. सो फ्रॉम हेयर यू विल गेट ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब इज इक्वल टू, ये माइनस 3ABC विल बी शिफ्टेड टू दिस, सो आई गेट 3ABC. सो वॉट इज द वैल्यू ऑफ ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब इफ ए प्लस बी प्लस सी इज इक्वल टू 0? दिस इज इक्वल टू 3ABC. पुटिंग द वैल्यू ऑफ दिस इज इक्वल टू 3ABC अपॉन ABC. ABC को ABC के कैंसिल कर देंगे, वॉट डू यू गेट? 3, विच इज इक्वल टू RHS. हैंस proved. So this is very simplified question. You have to just learn this identity. आपको सिर्फ identity learn करनी है और यहाँ पर आपने simplify करने के लिए A, B और C से multiply किया है. If you don't remember this A, B and C multiply करना, आपको अगर आपको remember नहीं रहता exam time में, then you can also take the LCM. आप इसका LCM लोगे तो it will be equal to A, B, C. Again you will get this thing only. By taking the LCM also, you can do this question. Please note down. Students, next question is question number 3. Here it is given, if both x minus 2 and x is minus 1 by 2 are factors of px square plus 5x plus r, then show that p is equal to r. अगर ये दोनों इसके factors हैं, तो हमें p और r को equal prove करना है. सो देखते हैं यहाँ पे हमारा फंक्शन क्या गिवन है, एफ एक्स की वैल्यू क्या गिवन है. यहाँ पे हेयर एफ एक्स इज इक्वल टू पी एक्स स्क्वायर प्लस 5x प्लस 5x प्लस आर. नाउ एक्स माइनस टू इज फैक्टर. एक्स माइनस टू अगर फैक्टर है, देखिए जैसे 6 का फैक्टर होता है 2, तो इट मीन्स इसको कंप्लीटली डिवाइड कर देता है. तो इफ एनीथिंग इज फैक्टर, दैट मीन्स आप अगर उस फंक्शन में वो वैल्यू पुट करेंगे तो आपका फंक्शन का वैल्यू क्या आ जाएगा? 0. यहाँ से x माइनस टू अगर फैक्टर है तो x माइनस टू हमें 0 देगा, यानी कि x की वैल्यू 2 क्या बन जाएगी इस इक्वेशन की? 0 ऑफ एफ एक्स. इसकी क्या बन जाएगी? 0. तो हम इसमें क्या करेंगे, x की वैल्यू क्या पुट करेंगे? 2, और वो हमें क्या देगा? 0 देगा. सिंपल सी बात है. तो हम इस इक्वेशन में सिर्फ x की वैल्यू 2 पुट करते हैं. पुट x इज इक्वल टू 2 इन इक्वेशन 1. तो यहाँ पे f ऑफ 2 इज इक्वल टू p इंटू 2 स्क्वायर प्लस 5 इंटू 2 प्लस आर.
तो यहाँ से एफ ऑफ टू की वैल्यू हमारे पास जीरो होगी, क्योंकि हमारा एक्स इज इक्वल टू टू क्या बना रहा है, इसका जीरो बना रहा है, तो एफ ऑफ टू की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पे, जीरो। नाउ टू स्क्वायर इज इक्वल टू फोर पी, फाइव इंटू टू इज इक्वल टू टेन एंड प्लस आर। तो यहाँ से हमारा रिलेशन बन जाएगा फोर पी प्लस टेन प्लस आर इज इक्वल टू जीरो। इसको मार्क कर लीजिए सेकेंड इक्वेशन, इसको हम आगे यूज़ करेंगे। इसके बाद x माइनस टू हमें इसका फैक्टर दे रखा है, तो x की वैल्यू माइनस वन बाय टू भी फैक्टर है। ऑल्सो देखिए मैं सेम इसी तरीके से करूँगी, x माइनस वन बाय टू इज़ ऑल्सो फैक्टर। अगर ये भी इसका फैक्टर है तो दैट मीन्स x माइनस वन बाय टू भी क्या बना देगा, आंसर ज़ीरो बना देगा। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन बाय टू, वो क्या बन जाएगी इस इक्वेशन की, ज़ीरो। ठीक है, तो दैट मीन्स फंक्शन की वैल्यू वन बाय टू पर क्या आंसर आएगा, ज़ीरो। तो जैसे हमने वहाँ पे x की वैल्यू टू डाली थी, वैसे ही हम इस क्वेश्चन में x की वैल्यू क्या पुट करेंगे, वन बाय टू। तो जब हम x की वैल्यू यहाँ वन बाय टू पुट करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पे देखिए पुट करते हैं x की वैल्यू वन बाय टू इन इक्वेशन वन, तो वन में पुट करते हैं तो देखिए क्या आएगा, एफ ऑफ वन बाय टू इज इक्वल टू पी इंटू वन बाय टू होल स्क्वायर प्लस फाइव इंटू पुटिंग द वैल्यू ऑफ एक्स इज इक्वल टू वन बाय टू प्लस आर। नाउ एफ ऑफ वन बाय टू विल गिव यू ज़ीरो, तो ये हमें ज़ीरो देने वाला है। एंड वन स्क्वायर इज इक्वल टू वन, टू स्क्वायर इज इक्वल टू फोर प्लस फाइव बाय टू प्लस आर। ये थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं एलसीएम लेके, सो फोर टू और इसके नीचे कुछ नहीं है तो हम वन लगा सकते हैं, टेकिंग द एलसीएम ऑफ वन टू एंड फोर विच इज इक्वल टू फोर। फोर को फोर से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, वन। वन को पी से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आने वाला है, पी। टू को फोर से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, टू। टू फाइव द क्या हो जाएगा, टेन। वन को फोर से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, फोर। फोर इंटू आर कितना हो जाएगा, फोर आर। ये किसके इक्वल आ जाएगा, जीरो के। नेक्स्ट स्टेप में फोर डिवाइड में वहाँ जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई। तो ज़ीरो इंटू फोर क्या होता है, ज़ीरो। तो ये हमारी क्या आ गई, थर्ड इक्वेशन। तो बहुत ही सिंपल है, पहले ये इसका फैक्टर था तो आपने x की वैल्यू वन बाय टू, एक्स की वैल्यू टू डाली यहाँ पे इस इक्वेशन में और उससे आपका जीरो में रिलेशन आ गया। फिर x माइनस वन बाय टू भी इसका फैक्टर था तो x की वैल्यू वन बाय टू डाली तो भी आपका रिलेशन जीरो के इक्वल आ गया। अभी आपके पास दो रिलेशन आ चुके हैं एंड दिस बोथ रिलेशंस आर इक्वल टू जीरो। इसकी राइट साइड जीरो के इक्वल है, तो इट मीन्स अगर हम टू और थ्री को कंपेयर करें तो लेफ्ट साइड दोनों की इक्वल हो जाएगी। तो फ्रॉम टू एंड थ्री दोनों की लेफ्ट साइड को हम इक्वल रख देंगे, टेकिंग 4p प्लस 10 प्लस आर। 4p प्लस 10 प्लस आर किसके इक्वल हो जाएगा, p प्लस 10 प्लस 4r। क्लियर है? अभी आपको दिख रहा है ये 10 यहाँ प्लस में, 10 यहाँ प्लस में, अगर इस 10 को यहाँ शिफ्ट करोगे तो वो माइनस 10 हो जाएगा। तो मैं क्लियरली 10 को 10 से क्या कर सकती हूँ, कैंसल। सिर्फ अब पी वाले इकट्ठे करने हैं, ये पी यहाँ कुछ भी नहीं है इसके आगे साइन, सो वी कैन टेक इट पॉजिटिव। ये यहाँ पे लेफ्ट साइड में आएगा तो माइनस, और ये आर यहाँ पॉजिटिव है यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव। 4p माइनस पी कितना होता है, 3p। 4r माइनस आर कितना होता है, 3r। 3 से 3 क्या हो जाएगा, कैंसल। तो P किसके इक्वल आ जाएगा, R के। और यही प्रूव करना था। सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ NCERT एग्जाम्पलर ऑल्सो। ये क्वेश्चन जो है आपका NCERT एग्जाम्पलर का है, प्लीज़ नोट डाउन दिस क्वेश्चन। बहुत ही ईजी है, लेंथी है, बस आपको यही ध्यान रखना है कि यहाँ पे x माइनस टू इसका फैक्टर है तो x की वैल्यू 2 रखने पे एक बार 0 रखना है, एक बार x की वैल्यू 1 बाय 2 रखने पे 0 लेना है। दोनों इक्वेशन से 0 के इक्वल आ जाएगा, तो वी विल इक्वेट लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू लेफ्ट हैंड साइड, और वहाँ से हमारे पास रिलेशन आ जाएगा। यस स्टूडेंट्स, दिस इज क्वेश्चन नंबर 4 एंड दिस क्वेश्चन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम द CBSE पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो एंड फॉर द कॉम्पिटिटिव एग्जाम ऑल्सो। इस टाइप के क्वेश्चन आपके काफ़ी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आते हैं। सो सी द क्वेश्चन, इफ जेड स्क्वायर प्लस वन बाय जेड स्क्वायर इज इक्वल टू 14, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ जेड क्यूब प्लस वन बाय जेड क्यूब। तो हमें इससे स्क्वायर से क्यूब पर जाना है, तो देखते हैं हम कैसे जाएंगे, सॉल्यूशन करते हैं। तो हमें जेड स्क्वायर प्लस वन बाय जेड स्क्वायर की वैल्यू क्या दे रखी है, 14, और हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, z क्यूब प्लस वन बाय z क्यूब से।
तो हमें पहले स्क्वायर से हम किस वैल्यू पे जाएंगे, पावर वन पे, और फिर वन से हम क्यूबिक करेंगे तो वहाँ से हम पावर थ्री पे पहुँच जाएंगे। तो देखिए हम लोग क्या करेंगे, हम यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों साइड पे हम टू ऐड कर देंगे। दोनों साइड पे हमने क्या करा है, टू ऐड कर दिया है। तो अभी हमारे पास ये जो है, या आप ऐसे कर सकते हैं डायरेक्टली, अगर आपको ऐसे टफ लगता है तो आप सिंपली, क्योंकि ये सारा फॉर्मूला प्लस में चल रहा है, तो आप डायरेक्टली जेड प्लस वन बाय जेड होल स्क्वायर लेके चलें, ठीक है। इफ़ यू विल टेक जेड प्लस वन बाय जेड होल स्क्वायर, अप्लाई द फॉर्मूला ऑफ ए प्लस बी होल स्क्वायर, इट इज़ इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू इंटू ए इज जेड एंड बी इज़ वन बाय जेड। यहाँ रीज़न लिख सकते हो, आइडेंटिटी आपको सारी मेंशन करनी है इस चैप्टर में, बिकॉज दिस इज़ द फॉर्मूला इन दिस चैप्टर, यू हैव एवरीथिंग इज़ जस्ट अबाउट द अलजेब्रिक आइडेंटिटीज, यू हैव टू मेंशन। सो हमने ये यूज़ किया है। सो यहाँ से z प्लस वन बाय जेड होल स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी, अभी क्वेश्चन में आपको z स्क्वायर प्लस वन बाय जेड स्क्वायर किसके इक्वल दे रखा है, 14 के, तो मैंने इसकी वैल्यू को यूज़ कर लिया, प्लस ये वाले z से ये वाला z कैंसिल हो जाएगा, कितना आ जाएगा, 2 वन द 2। तो यहाँ से 14 प्लस 2 कितना होता है, सो स्टूडेंट्स हमने यहाँ पे 14 प्लस 2 किया था एंड वी गेट अ 16, एंड एवरीबडी नोज दैट 16 कैन बी रिटन एज 4 स्क्वायर। 16 किसका स्क्वायर होता है, 4 का स्क्वायर होता है। सो कैंसलिंग स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, यहाँ पे जो स्क्वायर है दोनों साइड से कैंसिल कर देंगे, तो यहाँ से हमारे पास z प्लस वन बाय जेड की वैल्यू क्या आ गई है, 4। सो यू कैन सी है कि वी हैव मूव फ्रॉम पावर 2 टू पावर 1, पावर 1 2 से पावर 1 पे पहुँच गए हैं। अब हमें किस पे पहुँचना है, पावर 1 से किस पे पहुँचना है, पावर 3 पे। सो व्हाट वी नीड टू डू नाउ, वी हैव टू डू क्यूबिक बोथ साइड, कि क्यूबिक बोथ साइड करेंगे, क्यूबिक बोथ साइड्स, सो इट विल बी इक्वल टू z प्लस वन बाय जेड होल क्यूब इज इक्वल टू 4 होल क्यूब। मैंने क्यूबिक कर दिया दोनों साइड को, सो आई विल गेट दिस। नाउ प्लीज सी द लेफ्ट हैंड साइड, लेफ्ट हैंड साइड इज ऑफ द फॉर्म a प्लस बी होल क्यूब। नाउ वॉट एवर द फॉर्म इज देयर, यू हैव टू अप्लाई द पर्टिकुलर आइडेंटिटी ऑफ फॉर्मूला फॉर दैट, जो भी जिस फॉर्म में आ रहा है आपको उस फॉर्म में फॉर्मूला अप्लाई करना है। सो a प्लस बी होल क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है, a क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस 3ab इंटू ए प्लस बी, यही होता है फॉर्मूला। सो इसको हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, ए क्यूब मीन्स जेड क्यूब, बी क्यूब मीन्स 1/z³, क्योंकि 1 का क्यूब तो 1 ही आएगा ना, और z का क्यूब क्या हो जाएगा, जेड क्यूब, प्लस 3 इंटू ए बी होता है, इट मीन्स इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करना है, एंड ब्रैकेट के अंदर ए प्लस बी दैट मीन्स जेड प्लस 1 बाय जेड इज इक्वल टू 4 का क्यूब मीन्स 4 × 4 × 4 दैट विल बी इक्वल टू 64। अब ये वाला z से ये वाला z क्या हो जाएगा, कैंसल। तो यहाँ से z क्यूब प्लस 1/z³ के वैल्यू क्या आ जाएगी, 3 × 3। और अभी आपको इसको भी रिमूव करना है, इसको रिमूव करने के लिए आप इसको इक्वेशन नंबर 1 डाल लो, एंड फ्रॉम द इक्वेशन नंबर 1 यू कैन सी दैट z प्लस 1 बाय जेड इज़ इक्वल टू 4। तो इसकी वैल्यू मुझे क्या गिवन है, 4, इसको यूज़ कर लेंगे। और क्योंकि हमने इसको यूज़ किया है, सो यू विल राइट डाउन यूजिंग इक्वेशन 1। तो यहाँ से हमारे पास अब बहुत ईजिली वैल्यू आ जाएगी, जेड क्यूब प्लस 1 बाय जेड क्यूब प्लस 3 × 4 का क्या हो जाएगा, 12। नेक्स्ट स्टेप में 12 इधर एडिशन में, एंड व्हेन यू विल शिफ्ट इट टू द राइट हैंड साइड इट विल बिकम इन सब्ट्रैक्शन। सो ये आ जाएगा फाइनल आंसर, 64 − 12 विच इज़ इक्वल टू 52। सो इसका आंसर क्या आ जाएगा, 52। सो जब भी आपके इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, पावर 2 से पावर 3 पे जाना है या पावर 4 से जाना है, प्लीज़ ट्राई टू मेक इट इन द पावर 1 एंड देन यू विल डू दैट, ओके, प्लीज़ नोट डाउन। सो स्टूडेंट्स आर नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 5th। वॉट इज गिवन इन दिस क्वेश्चन, लेट अस सी। इफ ए प्लस बी प्लस सी इज इक्वल टू 5 एंड ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए इज इक्वल टू 10, यहाँ पे दो वैल्यूज गिवन है, ए प्लस बी प्लस सी की वैल्यू और ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए की वैल्यू, देन प्रूव दैट ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब माइनस 3ABC किसके इक्वल आ जाएगा, -25 के इक्वल। तो इस क्वेश्चन में आपको
तीन चीज़ें गिवन है, ए प्लस बी प्लस सी, ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए, और ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब माइनस थ्री ए बी सी। तो सबसे पहले हम सॉल्यूशन करते हैं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब माइनस थ्री ए बी सी का हम क्या यूज़ करेंगे, फॉर्मूला। सो इसका क्या फॉर्मूला होता है, इसका फॉर्मूला होता है ए प्लस बी प्लस सी इंटू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए। ये फॉर्मूला आपको एनसीईआरटी एक्सरसाइज में किया हुआ आपने एक्सरसाइज 2.5 में, तो 2.5 में आपको ये फॉर्मूला दे रखा है कि अगर ए क्यू प्लस बी क्यू प्लस सी क्यू माइनस थ्री ए बी सी हो तो इसका फॉर्मूला होता है ए प्लस बी प्लस सी इंटू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए। अब यहाँ पे देखिए, हमें इस क्वेश्चन से इस क्वेश्चन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है -25। सो ए प्लस बी प्लस सी की वैल्यू तो मुझे यहाँ पे गिवन है, ये क्या दे रखी है मुझे 5। सिर्फ इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। इस इक्वेशन में भी अगर मैं इन तीनों टर्म में से माइनस कॉमन ले लूँ तो मेरे पास ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए आ जाएगा, जो कि मुझे क्या दे रखा है 10। तो सिर्फ क्या रह गया निकालना, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर। तो पहले हमें इसकी वैल्यू के बारे में सोचना है, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी। तो उसके लिए काम करेंगे यहाँ पे, इसको इक्वेशन नंबर 1 डाल लो। अब लेके चलो, ए प्लस बी प्लस सी मुझे क्या गिवन है, 5 गिवन है। स्क्वायरिंग बोथ साइड कीजिए यहाँ पे, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। जब हम दोनों साइड्स को स्क्वायर करेंगे तो यू विल गेट ए प्लस बी प्लस सी होल स्क्वायर इज इक्वल टू 5 स्क्वायर। अब ये किस टाइप का बन रहा है फॉर्मूला, ये सारी आइडेंटिटीज़ आपने चैप्टर नंबर 2 में की हुई हैं। ए प्लस बी प्लस सी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस 2ab प्लस 2bc प्लस 2ca, और 5 का स्क्वायर क्या होता है 25। सो यहाँ से ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस, इन सारी इक्वेशन में से आप 2 कॉमन ले सकते हैं, ले सकते हैं। सो अंदर क्या बचेगा आपका, ब्रैकेट के अंदर ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए विच इज़ इक्वल टू 25। नाउ सी हेयर, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस 2। Now what is the value of AB plus BC plus CA? It is equal to 10. It is given in the question. Use this value. So यहाँ से आपकी A square plus B square plus C square plus what is 2 into 10? That is equal to 20. So in the next step you are going to get the value of A square plus B square plus C square is equal to 20. ये 20 हमारा राइट साइड पे शिफ्ट होगा तो इट विल बिकम -20। सो व्हाट डू वी गेट द आंसर 5। सो दैट मीन्स जो ये वैल्यू हमें निकालनी थी, इसकी वैल्यू यूज़ करनी थी, वी हैव इवेल्युएटेड द वैल्यू ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर विच इज़ इक्वल टू 5। ये सारी वैल्यूज़ हम पुट कर देते हैं फर्स्ट में, पुट दिस वैल्यू इन 1। सो इफ़ वी विल पुट द वैल्यू, वॉट डू यू गेट, ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब माइनस थ्री ए बी सी इज इक्वल टू ए प्लस बी प्लस सी। वॉट इज़ द वैल्यू ऑफ ए प्लस बी प्लस सी, इट इज़ इक्वल टू 5। वॉट इज़ द वैल्यू ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, इट इज़ ऑल्सो इक्वल टू 5। माइनस, नाउ ऑल दीज टर्म्स आर इन नेगेटिव, सो वी कैन टेक पॉजिटिव बाय टेकिंग नेगेटिव कॉमन। इस सारे में से आपने क्या करा, तीनों टर्म में से माइनस कॉमन ले लिया, सो अंदर साइन चेंज हो जाएंगे, ए बी विल बिकम पॉजिटिव, बी सी एंड सी ए ऑल द टर्म्स विल बिकम पॉजिटिव। ऐसा क्यों किया, क्योंकि हमें क्वेश्चन में ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए की वैल्यू 10 दे रखी है ना, इसको यूज़ करेंगे। सो 5 इंटू 5 माइनस इसकी वैल्यू क्या दे रखी है 10। सो 5 इंटू 5 माइनस 10 विल बी इक्वल टू -5, क्योंकि यहाँ पे बड़ा नंबर नेगेटिव है तो आंसर किस में आएगा, नेगेटिव में ही आएगा। सो 5 इंटू 5 इज़ इक्वल टू -25, यही हमें प्रूफ करना था। सो हेयर यू कैन सी कि इन दिस वे यू हैव प्रूव दिस। प्लीज़ नोट डाउन दिस क्वेश्चन, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सो स्टूडेंट्स, आई होप सो दैट यू हैव अंडरस्टूड एवरी क्वेश्चन दैट वी हैव डन टूडे रिगार्डिंग द ऑड्स क्वेश्चन ऑफ चैप्टर नंबर 2। सो दीज आर सम डू इट योर सेल्फ क्वेश्चन। आई हैव गिवन 5 क्वेश्चन, यहाँ पे आपके सामने 5 क्वेश्चन है। यू कैन ट्राई इट योर सेल्फ टू अंडरस्टैंड योर बेसिक नॉलेज, वेदर यू आर एबल टू गेट इट और नॉट।
If you are not able to solve, then do comment in the comment section. Definitely, I am going to put the video for the solutions of this question. अगर आपसे नहीं होते हैं solve, तो do comment in the comment section. I am going to put the video for the solutions of these questions. Thank you so much for watching my video. Thank you, students.